भयंकर से भयंकर खांसी को छूमंतर कर देगा, क्योंकि आज मैं लेके आया हूँ एरोक्सिल सिरप जो कि लीफोर्ड की तरफ से आया है। इसमें टर्ब्यूटालिन मिला है, क्योंकि टर्ब्यूटालिन क्या काम करता है, ब्रोंकियोडायलेटर है, आपके ब्रोंकाई को डायलेट करता है, तो आपको खांसी नहीं आती है। ब्रोमेक्सिन है जो कि एक म्यूकोलाइटिक एजेंट होता है, आपके म्यूकस को कट करने का काम करता है, काट देता है आपके म्यूकस को, बलगम को। और इसमें गिफेंसिन मिला हुआ है, मतलब एक्सपेक्टोरेंट है, आपके बलगम वाली खांसी को बहुत जल्दी आराम करता है। मेनली इसका जो काम है वो ये है कि बलगम वाली खांसी को ये कम कर देता है, पतला कर देता है, सांस लेने में आसानी करता है, खांसी से राहत देता है, रेस्पिरेटरी रिलेटेड प्रॉब्लम्स को जो है बहुत जल्दी सॉल्व कर देता है। तो आपको एरोक्सिल सिरप जरूर पीना चाहिए। अगर वो खांसी आती है बलगम वाली तो ज़रूर पीजिए इसको।